जो ये वीडियो आप देखिए, ये प्लेन यहां से टेक ऑफ किया, ये आप देख रहे हैं दाईं तरफ प्लेन रनवे से टेक ऑफ कर रहा है, रनवे पे टेक ऑफ कर रहा है, यानी कि वो पहले रनवे पे दौड़ रहा है, उसको बहुत स्पीड पकड़नी है, स्पीड पकड़ी है उसने, प्लेन ने स्पीड पकड़ी है, प्लेन ने स्पीड पकड़ी। अब देखिए इसके वो स्पीड पकड़ के उसके बाद वो ऊपर उठ गया, ऊपर तो उठ गया। एक जब रनवे पे एक बार प्लेन स्पीड पकड़ लेता है तो एक स्पीड ऐसी होती है जिसके बाद उसको रोका नहीं जा सकता। पायलट अगर रोकना चाहे तब भी नहीं रोक सकता, वो V1 स्पीड होती है। उतनी स्पीड उसने पकड़ ली, उसके बाद उसने उड़ान भर दी, लेकिन उसके बाद वो देखिए कितने सेकंड ऊपर रहा है, और फिर पायलट ने वहां पर ATC को कांटेक्ट किया कि भाई नहीं उड़ पा रहा प्लेन, और उड़ते उड़ते जाके वो उधर वो गिर गया। ये 1 मिनट के अंदर अंदर हो गया।